close till I get up. Time is barely on our side. Before starting video, introducing Provin Sharma, principal of Lappan Chappan School, Raja Joe, Raj Sharma, English teacher, laughing king, Shubham Gupta, sleeping king, overconfident actor, Manish Shrestha, stupid actor, Hriday Guँ बसेको जस्तो, Adarsh Soni, dumb actor, takes 10 retake. Now let's continue to the video. हमारे स्कूल के स्टाफ में है 40 टीचर। सर 41। हमारे स्कूल के स्टाफ में है 41 टीचर। हमने यहाँ बुलाया केवल 4 लोगों को। काहे? बता सकता कोई? अब आप ही बुलाए हो तो आप ही जानो, हम लोग का क्या पता। नहीं पता तो चुप्पे बैठो। अरे पगले हो क्या बिल्कुल? सामने प्रिंसिपल बैठा है, चिल्ला रहा है, कोई फर्क ही नहीं है। हंस रहे और तुम हमारे सामने यार बोला ही ना करो। तुम्हारे मुंह से आती बदबू, हाँ बड़ी तेज। रुमाल लगा के बैठा करो, बता दिया। हाँ तो हम कह रहे थे हमने यहाँ तुम लोगों को क्यों बुलाया है। तो सुनो, हमने यहाँ इसलिए बुलाया है। सर जी हाँ एक बात पूछनी है। बोलो। आपने हम लोग को यहाँ बुलाया काहे के लिए? बता रहे हैं काहे मारे जा रहे हो, बैठो। बच्चों की लगातार शिकायतें आ रही हैं आप लोग के खिलाफ, इसलिए बुलाया है। अच्छा नहीं, एक शिकायत यह है कि टीचर क्लास में आते हैं, सोते हैं। अरे राम राम, यहाँ आपकी बात की जा रही मिश्रा जी। क्या बक रहे हैं सर? बक नहीं, मेरा मतलब क्या कह रहे हैं सर? नहीं बक हैं, बक। अरे नहीं सर, हम जगते तो हैं क्लास में। नहीं बिल्कुल जगते हैं, जगते तो हैं, लेकिन जब घंटी बजती तब जगते हैं। घंटी बजेगी तो दूसरी क्लास में जाएंगे, वहां फिर सोएंगे हैं? अरे नहीं सर। क्या नहीं? यही सच है। सही कह रहे हैं। हमारा पीरियड जो है इनके पीरियड के बाद आता है, तो कभी कभी हमको भी जगाना पड़ता है। ये सोए रहते, कहते चलो भैया जाओ, घंटी बज गई, जाओ अब दूसरे पीरियड में दूसरी क्लास में सो जाके। यहाँ से हटो, फिर अंगाते उठते, और फिर जो है कभी कभी तो एक बार तो या तो तुम हंस लो या तो बोल लो। एक बार तो ये जो है उंगाते उठे और जीने से चढ़ने लगे, तो जीने पे गिर गए आराम से। सारी नींद निकल गई होगी फिर तो। हेयर्स कहाँ है? हेयर्स कहाँ है? हेयर्स ये आइस कहाँ है? ये टीथ कहाँ है? ये सब गलत बता रहे हैं। आप इंग्लिश के टीचर हैं, आपको इंग्लिश नहीं आती? बॉडी पार्ट्स तक नहीं आते आपको? आता क्या है आपको? हंसना। वेट गाइस, अब यहाँ तक आ गए हो तो बिहाइंड द सीन्स भी देख लो। टेक 1 2 3 4 5 रहने दो भाई। सही है, बंद कर रहे वीडियो। Hold me close till I get up. Time is barely on our side.